जाने का है, एक कंपनी एक सिस्टम। आप भी एक कंपनी चलाएगा तो मैं कंपनी में आप एम्प्लॉय है, आप चलेगा तो एक सिस्टम है। तो भाई तुम आया, जैसे आया जो प्रोसेसर तुम आया, आज तुम्हें ऐसे नहीं था, तुम्हें ऐसे नहीं बोला था भाई आगे तुम काम करो, डेली का पगार लेके जाओ, ऐसा नहीं है। उसको आएगा, आपका अपॉइंटमेंट लेटर देगा, उसको कंफर्मेशन लेटर देगा, उसको सैलरी स्लिप देगा, पेमेंट महीने महीने में पेमेंट देगा। तो मिल रहा है ना, वो सिस्टम से मिल रहा है ना। उससे कुछ गड़बड़ तो नहीं आ रहा है, उससे कुछ गड़बड़ आ रहा है तो उससे कुछ गड़बड़ आ रहा है तो ये लोग मानते हैं क्या? वो भी सही है। कैसे हो राजीव, अभी हम लोग क्या कुछ आपको कुछ बात करने के लिए एक्स्ट्रा कुछ। बाकी आपने जो स्कोप में वाला पूछे इसमें मैं बता सकता हूँ, बाकी इश्यूज ऐसे होते हैं अपना। नहीं नहीं, ये सभी इन्फॉर्मेशन है, ये सभी इम्प्रूव करने के लिए भी अच्छा है। सभी आदमी को भी मालूम पड़ेगा क्या है सेफ्टी में क्या चल रहा है, वो भी मालूम पड़ेगा। अभी अगर हो गया तो हम लोग सावन भाई से जाएगा, सफान भाई से जाएगा। जी जी जी, बताइए। मैं सफ़ान हूँ, केरला से, कालीकट में। मैं अभी एक प्राइवेट कंपनी का में काम कर रहा हूँ। जरा आप कुछ बात कर सकते हैं ये मौका मिला है तो की बात है। इससे? तो मुजाफिर आप कुछ सफान भाई से बात कर सकते हैं। अरविंद जी, मेरे को थोड़ा नेटवर्क इशू चल रहा है, कंटिन्यूस ऐसे बात नहीं। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सफान भाई आप बात कर दें। ये आप लोगों का ये इसी तरह ये इनिशिएटिव को मैं बहुत खुशी है मेरे को, क्योंकि मैं इस लैंग्वेज को अच्छी तरह जानता है। और मेरा पिताजी एक अध्यापक था हिंदी का, और मैंने भी सीखा है हिंदी लैंग्वेज। मैंने भी ग्रेजुएशन किया है हिंदी में, कंप्यूटर भी। हेलो, आप बता दो, इसको बीच में है ना शिहा भाई, थोड़ा माइक म्यूट कर सकते हैं क्या? ओके, समझे? हेलो, नमस्कार जी। शिहा भाई नहीं तो अभी थोड़ा म्यूट करेगा तो आपका मौका मिलेगा, क्योंकि अभी सफान भाई है ना आपके बारे में बात कर रहे हैं। ओके ओके ओके, नो प्रॉब्लम। और उसका बात करेगा, बाद में नहीं बात करें। वो मैंने दक्षिण भारत हिंदी प्रचार सभा का प्रवीण डिग्री किया है। उसके बाद मैंने किया था उधर। हमको मालूम है, वो केरला वालों को हिंदी लैंग्वेज में थोड़ा तकलीफ होता है बात करने को। वो ऐसे जैसे वो सब आदमी मेरे को पूछा नॉर्थ इंडिया में और केरला में, मैंने पता है वो केरला वाला है, वो इसी तरह चाहिए बोलने को कैसे सीखा, ऐसे बोलता था वो हिंदी वालों में। वो मेरे